हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे लेवोलिन प्लस सिरप के बारे में, जो सिप्ला कंपनी की आती है। बच्चों के लिए, खांसी के लिए, कफ के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप आती है। जिसकी पैकिंग की बात करें तो 100 ml आता है। इसके अंदर अम्ब्रोक्सोल, लेवोसाल्ब्यूटामॉल और गुफामिन होता है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 139 इसका मार्केट प्राइस रहता है, जो मार्केट में आपको हर मेडिकल पे मिल जाएगी। इसको सुबह शाम 5-5 ml बच्चे को दिया जाता है, जिससे उसके खांसी कफ ख़त्म हो जाता है। बहुत ही बेहतरीन दवाई है, आप मार्केट से ट्राई कर सकते हैं। ये शुगर फ्री आती है और इसके फ्लेवर की बात करें तो मैंगो फ्लेवर में आपको उपलब्ध हो जाती है।